यार टॉमी थोड़ा तेज चलाना। अरे मेरे को सामान निकालना गाड़ी से, रुको एक बार सामान निकाल लेती हूँ। अरे रोकी यार, चला तो रहा हूँ। अरे वहाँ पे क्या जा रहा है? ये तो बच्चे की ट्रॉली लग रही है मुझे। अरे मुझे बचाना होगा उस बच्चे को। अरे वो बच्चा तो खतरे में, वो बच्चा रास्ते पे जाने वाला है। मेरे को जल्दी पकड़ना होगा उस बच्चे को। अरे मेरे बच्चे की आवाज क्यों नहीं आ रही? अरे मेरा बच्चा कहाँ चला गया? अरे रुक जा गाड़ी, रुक जा मेरे से। अरे मेरे बच्चे, अरे मेरे बच्चे तो ठीक तो है ना? अरे वाह कितना बढ़िया टोगी है। अरे तूने मेरे बच्चे को बचा लिया। और दोस्तों, अगर मैंने इस वीडियो में सही किया तो प्लीज मेरी वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।